आपका हमारे YouTube चैनल मेरा भारत समाचार में स्वागत है। गाम्बिया के बच्चों की मौत के मामले में भारतीय कंपनी की नई जानकारी सामने आई है। वो नई जानकारी क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। अफ्रीका के देश गाम्बिया में 65 से ज्यादा बच्चों की मौत के मामले में जिस भारतीय कंपनी के कफ सिरप का नाम आया, उसे लेकर एक नई जानकारी सामने आई है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी ने एक सिरप के मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में इस्तेमाल किए गए कच्चे माल का क्वालिटी टेस्ट नहीं किया। ये बात ऑफिशियल इंस्पेक्शन के बाद कंपनी को भेजे गए एक नोटिस में सामने आई है। आपको बता दें कि ये सिरप मेडेन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का है। इस खबर के बाद WHO ने इस कंपनी के बनाए गए 4 कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया था। इसके बाद इंडिया में दवाओं को मंजूरी देने वाले सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने इस मामले की जांच शुरू की, जिसके बाद ड्रग अथॉरिटीज ने मेडेन फार्मास्यूटिकल्स को इसकी वजह बताने का नोटिस भेजा था, जिसका जवाब उन्हें 14 अक्टूबर तक देना है। ऐसा ना करने पर उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन की जांच की एक रिपोर्ट में पता ये चला कि कंपनी ने दवा के प्रोडक्शन में इस्तेमाल होने वाले प्रोपिलीन ग्लाइकोल का क्वालिटी टेस्ट नहीं किया। एक्सपर्ट्स के मुताबिक प्रोपिलीन ग्लाइकोल में जहरीले पदार्थ हो सकते हैं। इस खबर के बारे में आप लोगों की क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और इसी तरह की खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।